प्रेशर मीटर से इसका प्रेशर चेक करते हैं। अब्दुलरहमान भाई अभी गर्मी भी नहीं आई और हीट इसकी ऐसे है जैसे गुस्से में रहती है मेरी ताई। हम खताई और फिर हमने एक इसको किक लगाई, चेक किया तो टैपड़ की अंदर से इतनी गंदी आवाज आई। कहने का मकसद ये है कि टैपड़ इसके इतने ज्यादा टाइट, हीट तो भाई करनी है, उसने तो स्पीड में चलना ही नहीं, तो टैपड़ हम इसके करने लगे। अब ये देखें जरा, पहले करीब आए, ये देखे प्ले है ही नहीं, बिल्कुल भी प्ले नहीं है। ये देखे इसके साथ भी लटक जाए तो तब भी जनाब इसमें प्ले नहीं नजर आएगी। आप हम निकाल के दिखाएं इसमें। अभी हम इसको एडजस्ट करते हैं। वैसे तो अल्लाह की रहमत से जितना हमारा एक्सपीरियंस है हमें जरूरत तो नहीं फिलर की अब पड़ती, लेकिन फिर भी जो फिलर के साथ काम हो जाए वो ज्यादा बेहतर है। तो पिक पावर हर चीज होगी जबरदस्त और इसके साथ इसका जो है पेट्रोल की कंजप्शन भी होगी जबरदस्त। ये देखें, करीब करें भाई, ये देखें ये किया, ये देखें, ये देखें, ठीक हो गया। इसको टाइट भी नहीं होना चाहिए और बिल्कुल नरम भी नहीं होना चाहिए, बस इस तरह से हो कि आराम से गेज अंदर से गुजर जाए और ये देखें कोई निशान भी ना भरे, आपकी फिलर गेज के ऊपर कोई निशान भी ना आए। तो ये हो गया हमारे टैपर। जस्ट प्रेशर मीटर से इसका प्रेशर चेक करते हैं। तो ये देखें और अल्लाह की रहमत से अब देखेंगे आप इसकी हवाओं के साथ, वो जैसे पोयो ऑयल कहता है ना, पहला यहाँ दूसरा तीसरा इंडिया में, और एक हमारा भाई वो यावी मारता जो करता है काम करके दिखाओ। ऐसी एफिशिएंसियों का कोई फायदा नहीं। कोई बेवकूफ है वो इधर ग्रीस डालता है, कोई अंडे डालता है, कोई जाहल है वो इसमें लेटे डालता है। यार ये बेवकूफों वाले काम है। काम वो करे जिसमें किसी का फायदा हो। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज।